हेलो भाई, तो आज हम दिखाना चाहते हैं सैमसंग का ऐसा फ्रिज आपको मिलेगा वो सारे फीचर्स आप इसको बोलते हैं फैमिली हब। तो इसमें मिलेगा आपको 22 इंच का टच डिस्प्ले। इसमें आप देख सकते हो अपने फ्रिज में क्या रखा हुआ है, जैसे कि ये कैमरा लगा होता है इसके अंदर, हम तो देख सकते हो। इसका बेनिफिट ये है कि अपने फोन से ऑपरेट कर सकते हो और अपने फोन में देख सकते हो एनी टाइम एनीवेयर। जैसे कि इसमें आप चला सकते हो, उसमें आप यूट्यूब, नेटफ्लिक्स, हॉटस्टार, आर्ट वाले जैसे प्राइमरी एप्लीकेशन चला सकते हो, अपनी टीवी की स्क्रीन शेयर कर सकते हो। इसमें मिल जाता है आपको कार्डमास्टर। कार्डमास्टर का बेनिफिट क्या है कि अपने घर पे आसान तरीके से कट जमा सकते हो। 1 लीटर का टैंक आता है, अप्रोक्स 7.5 घंटे से 8 घंटे में रखा है जम जाता है। तो इसमें मिल जाता है कोई फ्रीजर पोर्शन, ये आपका था फ्रीज पोर्शन। तो इसमें मिल जाता है आपको आइस मेकर। आइस मेकर बेनिफिट ये कि आपको आइस जमा देता है अप्रोक्स 1 से 1.5 घंटे के अंदर। ये फास्ट आइस मेकर में आता है आपका। और दोस्तों ये आपको इस प्रकार का मिल जाएगा। और ये आपका आता है सैमसंग फैमिली हब, जो अप्रोक्स 700 लीटर में आता है। अगर आपको दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।